बारिश का मौसम सिर्फ राहत ही नहीं बल्कि कई मौसमी बीमारियां भी अपने साथ लाता है। डेंगू, मलेरिया, वायरल फीवर, स्किन इन्फेक्शन जैसी कई बीमारियों का सामना लोगों को इस मौसम में करना पड़ता है। अधिक जानकारी लेंगे सीनियर कंसल्टेंट मेडिसिन एंड हेमेटोलॉजिस्ट डॉक्टर विष्णु शर्मा जी से। सर, आपसे जानना चाहूँगी कि ये जो मौसम है, ये बड़ा जो अभी पिछले कुछ दिनों में बदलाव जो मौसम में हुआ है, जिसके कारण कई मौसमी बीमारियां हुई है, क्यों ये बीमारियां होती हैं, साथ ही में इन बीमारियों से कैसे बचाव किया जा सकता है? जी, देखिए मौसम बदलने के साथ में जैसे हमारे यहाँ का टेम्परेचर है वो सारे बैक्टीरिया वायरस के लिए बहुत फेवरेबल होता है। जैसे हम देखें तो सुबह का बना हुआ खाना शाम को ख़राब हो जाता है, तो फूड पॉइजनिंग वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो इस मौसम में हमें देखने को मिल सकती है। दूसरा, बहुत सारे जैसे मच्छर हैं या और कुछ कीड़े मकोड़े हैं, ये बहुत जल्दी इस मौसम में पनप जाते हैं क्योंकि पानी बहुत है, मॉइस्चर बहुत है, तो ये एनवायरनमेंट है इनके लिए बहुत सूटेबल है। तो मच्छर जनित बीमारियाँ जैसे मलेरिया, डेंगू है या फिर और कुछ जो कीड़े होते हैं उनसे जनित बीमारी जैसे स्क्रब टाइफस है, ये इस मौसम में बहुत आम देखने को मिलती है। साथ में एक्यूट डायरल इलनेस है, लूज मोशन हो गया, डायरिया हो गया, ये सब बहुत कॉमन देखने को मिलता है। वायरल इन्फेक्शंस है वो इस मौसम में बढ़ जाते हैं, जैसे डेंगू भी एक वायरल इन्फेक्शन है। तो ये मौसम में ये सारी बीमारियाँ कॉमन देखने को मिलती है, जैसे मैंने बताया इन कारणों की वजह से। सर, कैसे इन सब बीमारियों से बचा जा सकता है, क्योंकि देखिए जो मौसम है उसको तो हम लोग नहीं बदल सकते, पर खुद की ऐसी क्या हम लोग हैबिट्स चेंज कर सकते हैं जिससे इन बीमारियों से बचाव हो सके? इस मौसम में मैं सलाह दूंगा कि आप साफ़ सफाई का ध्यान रखें। मच्छर बहुत जल्दी पनप जाते हैं, तो मच्छर भगाने वाली जो भी मॉस्किटो रेपेलेंट है वो यूज़ कर सकते हैं, या फिर कुछ जो लोकल एप्लीकेशन के लिए कुछ आप जैसे ना बहुत बोला जाता है कि सरसों का तेल लगा सकते हो तो उससे मच्छर नहीं काटेंगे। दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट है, जैसे डेंगू का जो मच्छर है वो केवल दिन में काटता है, तो दिन में मच्छर से बचाव के जो भी साधन है जैसे मैंने बताया वो काम में लें। दूसरा, साफ़ पानी भरने नहीं दें, जैसे कि कूलर में पानी भर गया है या कोई और कुछ मटके रखे हैं उनमें पानी भरा हुआ है, तो साफ़ पानी में मच्छर जो डेंगू वाला मच्छर है ये पनपता है, तो साफ़ पानी इकट्ठा नहीं होने दें। समय समय पर सफाई करते रहें, ताज़ा खाना खाएं, हाइड्रेशन अपने आप को रखें, समय समय पर पानी पीते रहें, साफ़ सफाई का ध्यान रखें, और कीड़े मकोड़े यदि कहीं पनप रहे हैं तो उनको उनसे बचाव करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, डॉक्टर विष्णु से हमने जाना कि किस तरीके से हम लोग बचाव कर सकते हैं। जो सरकार है और जो स्वास्थ्य विभाग है वो अपने स्तर पर भी जागरूकता अभियान चला रहा है, पर ज़रूरी ये है कि आप अपना ध्यान स्वयं रखें, अपने परिवार वालों का ध्यान स्वयं रखें। मैं पलक बंसल, कैमरा पर्सन सुरेश ताना के साथ, और आप देख रहे हैं न्यूज़ फ्लैश।